नमस्कार मित्रों, आप कैसे हैं। आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ ही होंगे। आज मैं आपको खुद आजमाया हुआ घरेलू और असरदार रामबाण औषधि के बारे में बताता हूँ। ये दवाई सर्दी, जुखाम, खांसी पर बहुत ही असरकारक है। ज़्यादा समय न लेते हुए आपको सामग्री के बारे में जल्दी से बताता हूँ। ये देखिए मित्रों, ये गुड़ है, 500 ग्राम लेना है इसको। हल्दी पिसी हुई अच्छी क्वालिटी की 20 ग्राम। काली मिर्च 10 ग्राम। ये दोस्तों अदरक है, अच्छी क्वालिटी की लेना है आपको। इसको कद्दूकस में कस लेना है। और ये है मुलेठी, मुलेठी लेना है 10 ग्राम। और तुलसी के पत्ते 30 से 40 पीस तक। समझ गए दोस्तों। गुड़ आधा किलो, हल्दी पिसी अच्छी क्वालिटी की 20 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, अदरक 100 ग्राम और ये मुलेठी 10 ग्राम। ये सभी सामग्री अच्छी क्वालिटी की भरोसेमंद दुकान से लेना है। ठीक है दोस्तों। अदरक को दोस्तों कद्दूकस पे महीन महीन आप कस लीजिए। और मुलेठी को जो है सिलबट्टे पे या मिक्सी में पीस के पाउडर बना लें। और काली मिर्च को भी पीस लें। और हल्दी अच्छी क्वालिटी की जो है पिसी हुई ले लें। चलिए दोस्तों, आगे की विधि को कैसे बनाना है वो जान लेते हैं। आ गए हैं दोस्तों, हम अपने इसको बनाने के लिए आ गए हैं। ये देखिए, गुड़ के मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं इस तरीके से। और एक चीज़ दोस्तों, ये मुलेठी इस प्रकार की लकड़ी होती है, इसको पीस के मैंने पेस्ट बना लिया है। मैंने कढ़ाई गरम कर दिया है, ये देखिए। और इसमें 1 कप पानी को पहले डालते हैं, देखिए। और अब इसमें हम ये गुड़ को डालते हैं। सबसे पहले दोस्तों गुड़ को डालते हैं और इसको 20 से 25 मिनट तक इसको पकने देते हैं। तब तक इसको पकाते हैं जब तक ये लटपटा नहीं हो जाता है। देखिए दोस्तों, मेरा गुड़ जो है बन के चाशनी तैयार हो चुकी है। देखिए इस तरीके का बनना है। अब हम इसमें ये अपना सारा आइटम डालना है। सबसे पहले हम अदरक डालते हैं। उसके बाद में काली मिर्च पाउडर डालते हैं, देखिए। के बाद ये मुलेठी, और ये हल्दी पाउडर, इसे डाल देते हैं। और ये तुलसी पत्ते, ये धीमी आग पे पकाना है दोस्तों। सारी सामग्री को हम इसमें मिक्स कर देते हैं और मीडियम आंच पे 8 से 10 मिनट तक इसको पकने देते हैं।
देखिए वो चल रही है, इसको ऐसे बीच बीच में दबा चलाते रहना है ताकि जो है ये नीचे लग ना जाए। मेरा गाढ़ा हो रहा है अभी, और थोड़ा सा इसको पकने देते हैं। इसको पकते हुए 10 मिनट हो चुका है। देखिए बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। एक बात का दोस्तों ध्यान रखना है, ये लोहे की कढ़ाई पे नहीं बनाना है, किसी और कढ़ाई पे बनाना है, एल्युमिनियम की हो या स्टील की हो। अब इसको मैं बंद करता हूँ, और मैंने बंद कर दिया। देखिए दोस्तों बन के तैयार हो गया है। मेरी रेसिपी जम चुका है, बेहतरीन, बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। बहुत ज़रूरी अनिवार्य चीज़ है दोस्तों खाने की विधि इसकी। बड़े हैं, बड़ों को 2 चम्मच सुबह 2 चम्मच शाम, और बच्चे जो हैं उनको 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम खाना। इसको दवाई खाने से 1 घंटे पहले कुछ नहीं खाना है, और दवाई खाने के 1 घंटे बाद तक कुछ भी नहीं खाना है। कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं। पूरी तरीके से परहेज करेंगे और ये दवाई टाइम से खाएंगे तो ये सर्दी खांसी को जड़ से ख़त्म कर देगा। बहुत अच्छी दवाई है, आजमाई हुई है। अगर इस मेरे नुस्खे से आपको फ़ायदा मिलता है तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।